शाम के 7 बजने वाले हैं। मेरे को एक चिड़िया मिली है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो, दिखने में ना बहुत काट रही है ये, दिखने में गौरैया जैसा है लेकिन गौरैया है नहीं। ये दिख रहा होगा आप लोगों को, मैं थोड़ा ऐसे करके दिखाई दूँ। तो अभी इसको छोड़ देते हैं। है गौरैया नहीं है लेकिन है दिखने में गौरैया जैसे है। ये देखो उड़ गया भाई, ये उड़ भी नहीं पा रही है और देखो वो भाग रही है। मेरे को लग रहा है उसको कुछ हुआ है। बिल्ली पाएगी तो इसको खा जाएगी, तो इसको कहीं सुरक्षित जगह रख देते।